जी तो व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुहेल अहमद और आज मैं आपके लिए एक वीडियो लाया हूं जिसमें मैं आपको शुरू से लेके एंड तक बताऊंगा कि कैसे हम मुर्गियों का कारोबार कर सकते हैं, कैसे हमने उनके लिए फीड का बंदोबस्त करना है, उनकी दवाइयों का बंदोबस्त क्या क्या होगा और कितना खर्चा आ जाएगा अगर हम ये मुर्गियों का कारोबार स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप वीडियो में भी देख रहे होंगे कि आपने कहाँ से स्टार्ट करना है। तो मेरा मशवरा यही है कि अगर आप बिल्कुल एक दिन का चूज़ा लेके आ सकते हैं तो वो आप ले आएँ, वो आपको किसी भी करीबी हैचरी से मिल जाएंगे। अगर आप पिंडी इस्लामाबाद में रहते हैं तो टरलाई के करीब एक हैचरी है, वहाँ से आप ले सकते हैं। इसके अलावा सिहाला से आगे अगर आप चकिया साइड पे चले जाएं तो वहाँ पे भी एक करीब हैचरी है, वहाँ से आप ले सकते हैं। तो बाकी अब ये डिपेंड करता है कि आपने किस किस्म का चूज़ा लेना है। अगर आपने जस्ट मुर्गियां लेनी है सारी तो फिर थोड़ी सी कीमत उसकी ज़्यादा हो जाती है। अगर आपने मिक्स लेने हैं मुर्गे मुर्गियां मिक्स तो फिर उसकी कीमत थोड़ी बहुत कम हो जाती है। तो मैंने जो चूज़े ये लिए थे, जो आपके सामने ये शो भी हो रहे होंगे, ये मैंने 17 रुपये का एक चूज़ा लिया था। 100 चूज़े मैंने लिए थे, तो इट मीन्स के 1700 रुपये के ये चूज़े मेरे पास आ गए। अब स्टार्टिंग में मैंने इनको थोड़ी बहुत फीड दी थी क्योंकि बिल्कुल बच्चे थे, तो उस वक्त मैंने इनको जो 4 नंबर फीड है वो मिलती है, वो चूज़ों के लिए फीड है, तो वो आप 4 नंबर फीड चूज़ों को दे सकते हैं। अब थोड़े से जब ये बड़े हो गए, 15-20 दिन के हो गए, तो मैंने साथ साथ इनको सब्जी भी देना स्टार्ट कर दी। पालक वगैरह या इस तरह जो सब्जी मेरी खराब हो जाती थी वो मैं इनको डाल दिया करता था। अब उससे क्या हुआ कि जो फीड का खर्चा था वो आहिस्ता आहिस्ता कम होना स्टार्ट हो गया। अब मैं आपको साथ साथ ये भी बताऊंगा कि मेरा हर महीने कितना खर्चा हुआ। अभी तकरीबन मेरे ये चूजे 4 माह के हो चुके हैं। तो पहले महीने मेरा जो तकरीबन खर्चा हुआ वो ऑलमोस्ट 2 से 3 हज़ार रुपया खर्चा हुआ था, जो मैंने बाजरा इनको दिया या फिर जो 4 नंबर फीड थी वो इनको दी। अब इसी तरह पहले महीने जो मेरा 1700 के चूजे आ गए और 2 से 3 हज़ार रुपया खर्चा आ गया, तो ऑलमोस्ट मेरा तकरीबन 4,500 रुपया खर्चा पहले महीने हो गया था। अब दूसरे महीने जब मैंने अगेन से इनको फीड वगैरह या बाजरा वगैरह देना स्टार्ट किया तो मेरे जहन में एक ये आइडिया है कि क्यों ना इनको ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां वगैरह दी जाए ताकि खर्चा कम से कम हो जाए। तो उसके लिए ज़ाहिर बात है, आप घर में सब्जियां तो लगाई नहीं हुई, तो सब्जियां कहीं ना कहीं से लानी थी। तो मैंने ये काम किया कि जो सब्जियों वाले हैं इनसे मैंने राब्ते करना स्टार्ट कर दिए। जितने भी आसपास मेरे घर के सब्जियों वाले थे, इनसे मैंने पूछा कि यार आप खराब सब्जियों का क्या करते हैं। कुछ लोग तो पहले से किसी न किसी को दे देते थे, तो उनको नहीं छेड़ा फिर। लेकिन जो सब्जियां कुछ लोग बाहर ही इसी तरह फेंक दिया करते थे, उनसे मैंने कहा कि आप लोग जस्ट एक शापर में वो सब्जियां रख लिया करें, तो मैं आपके पास आके वो सब्जियां ले जाया करूंगा। अब कुछ लोग तो सब्जियां वो रख दिया करते थे इजीली, लेकिन कुछ लोग सब्जी बा इसी तरह आसपास पड़ी रहती थी। तो उनके लिए उनको मोटिवेशन देने के लिए कि ये सब्जी आप इकट्ठी करके रख दिया करें, उनको आप कह दें कि यार महीने के आप मुझसे 400-500 रुपये ले लिया करें। या फिर आप ऐसा उनसे कह सकते हैं कि जब मेरी मुर्गियां बड़ी हो के अंडे देना स्टार्ट करेंगी तो आपको हर 10 दिन के बाद 1 दर्जन में अंडे दे दिया करूंगा। तो वो भी आपका महीने का खर्चा ऑलमोस्ट 400-500 ही बनता है। लेकिन उसका फायदा ये होगा कि आपको पहले 6 महीने जब तक वो मुर्गियां अंडे नहीं देंगी उस वक्त तक आपको मुफ्त की सब्जी मिलती रहेगी। तो ये बड़ा एक अनमोल आइडिया था कि जिसकी वजह से मेरा खर्चा बचना स्टार्ट हो गया। तो ये आप देख सकते हैं। अदरवाइज अगर आप बाजरा या फीड वगैरह भी अफोर्ड कर सकते हैं तो वो दे सकते हैं, वो आपका खर्चा बाद में निकल आता है। तो अभी ये मेरी मुर्गियां जो आपके सामने वीडियो शो हो रही है, ये तकरीबन 2 महीने की हो चुकी हैं और अभी तक मेरा जो बाजरे का खर्चा है या फीड का खर्चा है वो ऑलमोस्ट आ चुका था यहाँ पे 8,000 रुपया। तो 2 महीने में मेरी ये मुर्गियों ने तकरीबन 7 से 8,000 रुपये की जो फीड थी वो खा ली है। इसके अलावा अभी मैं थोड़ी बहुत इनको सब्जियां भी देता रहा हूँ, लेकिन अभी तीसरे महीने में मैंने सब्जियों की मिकदार ज्यादा कर दी थी क्योंकि सब्जियों वाली जो शॉप्स थी वो मुझे काफी ज्यादा मिल गई। तो वहां से सब्जियां मैं ले आया करता था और इनको दे दिया करता था। तो उससे मेरा फीड का और बाजरे का खर्चा बचना स्टार्ट हो गया। तीसरे महीने का जो मेरा खर्चा आया था वो था ऑलमोस्ट, जो टोटल खर्चा अगर मैं कह लूँ तीसरे महीने में मेरा खर्चा अगेन 3,000 या 4,000 रुपये ही आया था। अब आप सोच रहे होंगे कि पहले महीने भी 3,000 आया था, दूसरे महीने भी 3,000 आया, तीसरे महीने भी 3,000 आया। तो भाई ये भी देखो कि आप मुर्गियां बड़ी हो रही हैं। अगर मैं इनको सब्जियां ना खिलाता तो यही खर्चा मेरा 6-7 हज़ार रुपया तीसरे महीने आना था। लेकिन सब्जियों की वजह से क्या हुआ कि आधा जो खर्चा है मेरा वो बच गया। तो इस तरह आप कर सकते हैं।
इसी तरह ये आपके सामने वीडियो शो हो रही होगी, ये मेरी तीसरे महीने की मुर्गियां हैं। अभी तकरीबन काफ़ी बड़ी हो चुकी हैं, अब ये आधा किलो की हो चुकी हैं तकरीबन। तो अब इसके बाद चौथे महीने जो मेरा खर्चा आया वो 4,500 रुपये जो बाजरे वगैरह पे और जो दवाइयों वगैरह पे आया था, वो 4,500 रुपये आया। और सब्जियां तकरीबन मैंने इनको डाली होगी, वो अगर मैं काउंट करूँ तो वो 5 से 6 हज़ार रुपये की मैंने इनको सब्जियां डाल दी, जो मुझे फ्री में मिली थी। इट मीन्स कि अगर मैं इनको सब्जियां नहीं डालता तो चौथे महीने मेरा जो खर्चा था वो 11 से 12 हज़ार रुपये के दरमियान आना था 100 मुर्गियों के लिए। तो ये मेरा खर्चा जो आ रहा है फिलहाल अभी, जो मैं वो सामने आपके रख रहा हूँ कि पहले महीने मेरा जो खर्चा आया था वो 3 से 4 हज़ार रुपये था। दूसरे महीने अगेन मेरा जो खर्चा आया था वो अभी हम ऐसा करते हैं कि मैं पहले आपको सब्जियों के अलावा अगर सब्जियां आप नहीं डाल रहे तो आपकी जो खर्चा आता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले महीने तकरीबन आपका 100 मुर्गियों के लिए 3 से 4 हज़ार रुपये खर्चा आ जाएगा। दूसरे महीने आपका खर्चा जो आएगा वो 4 से 5 हज़ार रुपये, तो ये आपका 9 हज़ार बन चुका है टोटल जो काउंट करें तो। तीसरे महीने आपका खर्चा आ जाता है 6 से 7 हज़ार रुपये के दरमियान। तो इट मीन्स टोटल खर्चा जो आपका आ चुका है वो 16 से 16 हज़ार रुपये आ चुका है 3 महीने तक। चौथे महीने आपका खर्चा जो आएगा सब्जियों के बगैर, चौथे महीने तकरीबन आपका खर्चा आएगा 11 से 12 हज़ार रुपये। तो अब 16 और 12 आपके तकरीबन 28 हज़ार रुपये 4 महीनों का खर्चा आ चुका है। पांचवें महीने जो आपका खर्चा आएगा वो अब क्योंकि बड़ी हो चुकी है तो अब तकरीबन इतना ही वो खाएगी, 12-13 हज़ार के लगभग। तो पांचवें महीने भी आपका 12 हज़ार रुपये खर्चा आया, तो अब ये आपका 28 + 12 40 हज़ार रुपये बच चुके हैं। और छठे महीने जो आपका खर्चा वो भी तकरीबन 12-1 हज़ार रुपये आएगा, तो ये आपका 52,000 बन चुका है। और जो आपने चूजे वगैरह लिए थे वो सारा कुछ कर दे तो आपका 6 महीनों का खर्चा तकरीबन 55,000 जो है वो बन जाता है। अब ये 55,000 पहले आपके पास, क्योंकि अभी तक आपने मुर्गियों ने अंडे देना स्टार्ट नहीं किए होंगे, 6 महीनों के बाद या 5वें महीने के बाद वो कुछ मुर्गियां अंडे देना स्टार्ट कर देती हैं, कुछ मुर्गियां जो है वो छठे महीने स्टार्ट करती हैं। तो अब आपने जब अंडे देना स्टार्ट होंगे, क्योंकि देसी अंडे हैं, तो अब आपसे अच्छी खासी इनकम जनरेट करके आपने जो खर्चा यहाँ पे, तो पहले जो आपने पैसा इनके ऊपर लगाया है वो आप इजीली गेट कर सकते हैं। अब दूसरा मैं आपको इनकी फीड के बारे में बता दूं कि जब ये बच्चे होंगे बिल्कुल तो ये 4 नंबर फीड खाएंगे। जब ये आहिस्ता आहिस्ता बड़े हो जाते हैं, 3-4 माह के हो जाते हैं, तो फिर इनको आपने 13 नंबर फीड देनी है, जो कि अंडों के लिए भी अच्छी होती है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा अंडे दे सकें। और इसके अलावा अब क्योंकि ये बड़े हो चुके हैं तो अब इनके लिए फीड भी थोड़ी अच्छी होनी चाहिए। तो अब अगर आप फीड के साथ इनको सारा कुछ खिलाते हैं, बाजरा वगैरह देते हैं, तो फिर आपका तकरीबन 50,000 तक खर्चा आ जाता है। लेकिन वही अगर आप कहीं से सब्जी वगैरह अरेंज कर लेते हैं या कहीं से कोई और चीज़ें जो कि इनके खाने पीने के लिए हों, लाइक जिस तरह ये सूखी रोटी वगैरह खा लेते हैं, तो वो आप कहीं से अरेंज कर लें, कहीं जो आसपास आपके घर है वहाँ से अगर आप अरेंज कर लेते हैं, जो आपके रिलेटिव्स हैं उनसे अगर आप कह दें जो कि आपकी रोटियां बच जाती हैं वो आप हमें दे दिया करें, तो जब ये अंडे देना स्टार्ट होंगे तो फिर आपको महीने के हम 2-3 दर्जन अंडे दे दिया करेंगे। तो इस तरह आपकी बात बन सकती है। अब इसी तरह मैंने ये काम सारा चला रहा हूँ, तो मेरा तकरीबन अभी 4 महीनों का खर्चा, अगर आप वैसे अगर आप करते तो तकरीबन आपका 4 महीनों का खर्चा तकरीबन 30,000 रुपये आ जाता है। लेकिन अभी तक मेरा जो 4 महीनों का खर्चा है वो तकरीबन 10,000 रुपये है। इट मीन्स कि मैंने 20,000 रुपये की सब्जियां और 20,000 रुपये की वो रोटियां वगैरह इनको दी हैं। तो रोटी वगैरह का क्या है कि वो आप रात को भिगो के रख दें, सुबह तक वो थोड़ी बहुत नरम हो जाती हैं तो वो आप मुर्गियों को डाल दें। इसके अलावा सब्जियों का मैं आपको बता चुका हूँ, सब्जी वाले के पास जाएं और उनको बता दें कि भाई जो सब्जियां आपकी खराब हो जाती हैं वो तो वैसे भी आपके काम की नहीं रहती, तो वो आप हमें दे दिया करें। हम क्या करेंगे कि आपको महीने का, अगर जिस तरह भी आपका बात बनती है कि महीने के, या फिर आप उनको 500 रुपये दे दिया करें कि हम आपको महीने का 500 रुपया दे दिया करेंगे, या फिर जब मेरी मुर्गियां अंडे देना स्टार्ट होंगी तो फिर मैं आपको महीने के 2-3 दर्जन अंडे दे दिया करूंगा। तो ये जो आइडिया है ये आप काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं। इसके अलावा मुर्गियों की जो दवाइयाँ हैं वो कौन कौन सी होंगी, क्या क्या उनमें बीमारियाँ आ सकती हैं, कैसे उनको दूर किया जाता है, तो वो भी इंशाल्लाह मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके पास आऊँगा। तो वो साथ साथ मैं आपको, क्योंकि मैंने साथ में अपनी दवाइयाँ रखी नहीं हुई हैं, तो वो मैं इंशाल्लाह साथ दवाइयाँ ले आऊँगा और साथ आपको वीडियो में दिखा भी दूंगा कि कौन सी दवाई किस मकसद के लिए यूज़ की जाती है। तो उसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन साथ आएगा वहाँ पे क्लिक कर देंगे, तो जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगा तो आपके पास नोटिफिकेशन भी आ जाएगी। अदरवाइज जस्ट सब्सक्राइब करने से ये होगा कि आपने सब्सक्राइब तो कर लिया
वो मेरी वीडियो कहीं ना कहीं आगे पीछे घूमती रहेगी पेजेस के दौरान, में भी आपको मिले ना मिले, आप देख पाए ना देख पाए। तो यूट्यूब का ये बहुत ही अच्छा फीचर है कि अगर आप नोटिफिकेशन आइकन पे क्लिक कर देते हैं, जो बेल आइकन है, उससे क्या होगा कि आप, मैं जो भी न्यू वीडियो अपलोड किया करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाया करेगी कि सुहेल अहमद ने 20 पॉइंट से एक न्यू वीडियो अपलोड की है, तो वो आप देख लें। तो उस वक्त आप फिर देख सकते हैं इजीली। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाजमी वीडियो को लाइक कर दीजिए, डिसलाइक करना है डिसलाइक कीजिए, लेकिन लाइक करने या डिसलाइक करने की वजह कमेंट सेक्शन में लाजमी बता दीजिए कि आप कैसा चाहते हैं, कि कैसे मैं अपनी वीडियो को इम्प्रूव कर सकता हूँ, कौन से मैं न्यू आइडियाज़ लाऊं, किस टॉपिक पे आइडियाज़ लाऊं। तो जहाँ तक मुमकिन हो सका मैं इंशाल्लाह इसी तरह मुख्तलिफ पोल्ट्री फार्म में जाके इंटरव्यूज़ वगैरह करूँगा, वहाँ से देखूंगा कि वो कैसे अपने बिजनेस को ग्रो करते हैं, कैसे जो मुर्गियों का बिजनेस है कैसे हम उसको ग्रो कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।